हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल इजी हेल्थ टिप्स पे। दोस्तों, गले में दर्द और खराबी की समस्या से बच्चे से लेकर बड़े तक कोई भी परेशान हो सकता है। दोस्तों, मौसम में अचानक से आने वाला बदलाव आपको गले से रिलेटेड प्रॉब्लम जैसे कि खांसी, खराश, सूजन, बलगम, छाले आदि बीमारी देता है। तो दोस्तों, अगर आप भी गले से रिलेटेड किसी प्रॉब्लम से परेशान है तो आज की वीडियो में आपके लिए लेकर आए हैं एक रामबाण औषधि, जिसे प्रयोग कर आप कुछ ही देर में आराम महसूस करने लगेंगे। दोस्तों, ये औषधि आपको बहुत ही आसानी से मार्केट से मिल जाती है या फिर किसी फार्म से भी मिल जाएगी। तो चलिए जानते हैं वह औषधि क्या है और कैसे आपको इसका सेवन करना है। दोस्तों, वह औषधि है कच्ची हल्दी। वो हल्दी नहीं जो आप सब्जियों में डालते हैं, वो सूखी हुई हल्दी होती है। हम बात कर रहे हैं कच्ची हल्दी की, जो कि हल्दी के पौधे से मिलती है और उसका सुखाने से पहले उसे कच्ची हल्दी ही बोला जाता है। तो दोस्तों, आपको कच्ची हल्दी लेनी है, सेम अदरक की तरह होती है कच्ची हल्दी। आपने बस कच्ची हल्दी का आधा चम्मच रस निकाल लेना है और फिर आपको मुंह खोलकर इस रस को ऊपर से डालना होता है, मतलब कि ऊपर की तरफ मुंह खोलकर ऊपर से कच्ची हल्दी का रस डालें आधा चम्मच मुंह में। दोस्तों, हल्दी का रस डालने के बाद कुछ देर मुंह बंद करके रखें। ये जो रस है वो आपके मुंह की लार के साथ मिक्स होकर खुद गले से नीचे चला जाएगा। दोस्तों, बस इतना सा उपाय आप करते हैं तो जस्ट एक बार करने पर ही आप अपने गले की प्रॉब्लम्स में राहत महसूस करने लगेंगे और खांसी कैसी भी हो उसमें आपको कुछ ही देर में आराम मिलना स्टार्ट हो जाएगा। दोस्तों, ये जो उपाय है ये एक आजमाया नुस्खा है और रामबाण औषधि है गले की सभी प्रॉब्लम्स के लिए। तो दोस्तों, एक बार ये आसान सा नुस्खा जरूर ट्राई करें और कमेंट करके मुझे बताएं ये वीडियो आपको कैसी लगी। और हेल्थ से जुड़ी ऐसी वीडियोस रोज़ पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो को लाइक शेयर भी कर दें और बने रहिए हमारे साथ। स्वस्थ रहिए, हंसते रहिए। टेक केयर, बाय।